Hello students, I am Gaurav, your educator, and you are watching Power of Learning. Our today's topic is Crop and Production and Management, which is the chapter of class 8th, right? So today we will learn about the crop and production and management. So this is the chapter first, and you will surely enjoy this session. Okay, what is crop? So first of all, what is crop, and then what is the agriculture, right? Okay, so I forget to write here agriculture. Okay, let me write down that part. Okay, before knowing what is crop, we should know what is agriculture, right? Isn't it? Yeah, agriculture. Okay, the science that deals with the cultivation of plants and rearing of animals for human use is called agriculture. Simply, if someone asks you what is agriculture, you will say the science that deals with the cultivation of, okay, I write down that term, the science that deals with the cultivation of cultivation of plants, right? And rearing of rearing is kya hota, palana, rearing of animals. Iske liye palte bhi For human use is called what? Agriculture. आप समझ जाने that is an acronym of agriculture, right? So what is agriculture? The science that deals with the cultivation of plants and rearing of animals for human use is called agriculture. So to learn the definition, you should break down whole the sentence in some parts, some clauses, then these clauses together form your perfect definition, right? So the science that deals in agriculture is the part of the science, it is the stream of the science, it is the branch of the science, right? Krishi Vigyan jise bolte hain. So agriculture is the science that deals with the cultivation of plants. Cultivation means kya hota, ugana, develop karna, viksit karna, ugana, theek hai? Cultivation of plants, yani isme hum agriculture mein plants cultivation karte hain, and rearing of animals. So आप ऐसा मत समझना कि एग्रीकल्चर में केवल हम पेड़ पौधे या फसल ही उगाते हैं. रियरिंग ऑफ एनिमल्स यानी पशुओं का पालन पोषण करना, यानी मुर्गी पाल रहे हैं, गाय पाल रहे हैं, डेयरी है, ठीक है, तो मिल्क गिविंग एनिमल्स हैं जिसे बोलते हैं मिल्च एनिमल्स, ठीक है, वूल के लिए हम सिप की रियरिंग करते हैं, अंगोरा गोट की रियरिंग करते हैं तो नेचुरल फाइबर्स के लिए, ठीक है. तो रियरिंग ऑफ एनिमल्स भी एग्रीकल्चर में ही इंक्लूड होता है. तो एग्रीकल्चर में कल्टीवेशन ऑफ प्लांट्स भी होता है, रियरिंग ऑफ एनिमल्स भी होता है फॉर ह्यूमन यूज़. तो बिल्कुल सिंपल सी डेफिनेशन है, आई होप आपको लर्न हो जाएगा, बहुत सिंपल मैंने लिख दिया है. द साइंस दैट डील्स विद कल्टीवेशन ऑफ प्लांट्स एंड रियरिंग ऑफ एनिमल्स फॉर ह्यूमन यूज़ इज कॉल्ड एग्रीकल्चर. ओके, नाउ the chapter is about crop production and management. So today we will only discuss crop here. So as you see in your screen, there are subtopics in this chapter. First is crop, second one is crop season, then agriculture, implements, basic agriculture practices. So for today I will cover these two subtopics, crop and crop season, right? So okay, I slide this over here. Okay, you can take also a screenshot of this matter and note down in your copy also. It will surely help you. Okay, what is crop? The plant which are grown by man in a large number to get useful product are known as crops. So, ek aise plants
which are grown by man, जो मानव द्वारा उगाए जाते हैं, in a large number, यानी बड़े पैमाने पर, in a large scale, to get useful products, यानी ऐसा कोई नहीं कि मैं ऐसा कोई चीज़ उगाने लगूँ जिसका कोई यूज़ ना हो, तो फिर वो क्रॉप नहीं कहलाएगी, यानी कुछ बोल्टा सीधा बो दूँ, कुछ बोल्टा सीधा मैं उगाना स्टार्ट कर दूँ जिसका कोई यूज़ ना हो, तो वो मेरे लिए वैल्यूबल नहीं है, इसे ह्यूमन यूज़ में नहीं आ रहा है वो, तो वो क्रॉप नहीं कहलाएगी, है ना। अगर हम कॉटन की खेती करते हैं तो वो ऑब्वियसली हमारे काम के लिए आती है, काम में आती है, तो कॉटन जो है वो क्रॉप है, तो कुछ भी क्रॉप हो सकता है, वेजिटेबल्स भी क्रॉप है, वेजिटेबल फ्लावर भी हम उगाते हैं बड़ी स्केल पर, तो जो भी बड़ी स्केल पर आप उगा रहे हैं और जो हमारे लिए यूजफुल है वो क्रॉप कहलाएगी, ठीक है। तो द प्लांट्स विच आर ग्रोन बाई मैन इन अ लार्ज स्केल या इन अ लार्ज नंबर टू गेट यूजफुल प्रोडक्ट्स, एक यूजफुल प्रोडक्ट पाने के लिए जो हम किसी प्लांट को बड़े पैमाने पर उगाते हैं उसे हम बोलते हैं क्रॉप। क्रॉप को हिंदी में बोलते हैं फसल, ठीक है। तो इस तरह से इसकी डेफिनेशन हो जाती है, ठीक है। तो आप इसको और भी सिंपल में कह सकते हैं, व्हेन प्लांट्स ऑफ द सेम काइंड आर ग्रोन ऑन लार्ज स्केल दे आर कॉल्ड क्रॉप्स, ऐसा भी डेफिनेशन बोल सकते हैं आप। व्हेन प्लांट्स ऑफ द सेम काइंड आर ग्रोन ऑन अ लार्ज स्केल और कॉमर्शली दे आर कॉल्ड क्रॉप्स, जबकि सेम काइंड के एक तरह के प्लांट्स को आप एक बड़े स्केल पर उगाते हैं तो उसे हम बोलते हैं क्या, उसे बोलते हैं क्रॉप बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, देखिए एग्रीकल्चर है, यहाँ पे एग्रीकल्चर की डेफिनेशन मैंने ऊपर दे रखी है जो कि काफ़ी अच्छी डेफिनेशन है, वहीं आप याद करिएगा। यहाँ पे भी एग्रीकल्चर में डेफिनेशन लिखी हुई है, द प्रोसेस ऑफ ग्रोइंग क्रॉप्स ऑन अ लार्ज स्केल इज कॉल्ड एग्रीकल्चर, यानी इस क्रॉप को लार्ज स्केल पर ग्रो करने के लिए उगाने की जो प्रक्रिया होती है, जो प्रोसेस होती है, उसे क्या बोलते हैं एग्रीकल्चर। लेकिन यहाँ पे एक मिसिंग टर्म आप देख रहे होगा, रियरिंग ऑफ एनिमल्स, रियरिंग ऑफ एनिमल्स इज आल्सो इंक्लूडेड इन एग्रीकल्चर, राइट। सो ये टर्म मिसिंग था इसलिए मैंने ऊपर वहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। रियरिंग ऑफ एनिमल यानी पशुओं का पालन पोषण भी एग्रीकल्चर में ही आता है, ठीक है। तो आप वहीं डेफिनेशन याद करिएगा, द साइंस दैट डील्स विद द कल्टिवेशन ऑफ प्लांट्स एंड रियरिंग ऑफ एनिमल्स फॉर ह्यूमन यूज इज कॉल्ड एग्रीकल्चर, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर क्या होता है, इट इज़ द प्रोसेस ऑफ ग्रोइंग फ्रूट्स वेजिटेबल एंड ऑर्नामेंटल प्लांट्स। तो हॉर्टिकल्चर एग्रीकल्चर, नेक्स्ट क्या है, हॉर्टिकल्चर। हॉर्टिकल्चर भी एक क्रॉप के डिवीजन में भी आप कर सकते हो, अगर क्रॉप्स का हम क्लासीफाई करें तो क्रॉप्स कई तरह के होते हैं, सीजनली क्रॉप्स को भी डिवाइड किया जाता है और वैसे भी कर सकते हैं उनके यूजेस पे, ठीक है। तो क्रॉप्स को अगर हम देखें तो आपने पढ़ा होगा ज्योग्राफी में, आप इसको डिटेल में पढ़ोगे, ठीक है। तो फिर लेकिन फॉर द सेक ऑफ एग्जांपल मैं आपको बता देता हूँ, जैसे फूड क्रॉप्स होती हैं, फूड क्रॉप्स यानी ऐसे क्रॉप्स जिसे जो ह्यूम जो हमें जो ज़्यादा हम कंज्यूम करते हैं ह्यूमन बींग्स, जैसे वीट है, राइस है, ये सब क्या है हमारे लिए फूड क्रॉप्स हैं, कैश क्रॉप होती हैं, यानी जिससे इसे उगाकर हम बहुत ज़्यादा मुनाफा कमाते हैं, जैसे टोबैको तंबाकू उगाते हैं, कॉटन तो हम खाते पीते हैं नहीं, तो वो फूड क्रॉप नहीं है, और टबैको भी ये सब क्या है, कैश क्रॉप, इन्हें हम खाते पीते तो बहुत ज़्यादा कम है, लेकिन ये काफ़ी ज़्यादा वैल्यूबल प्रॉफिट देती है, कैश क्रॉप होती है, ठीक है। फूड क्रॉप, कैश क्रॉप, हॉर्टिकल्चर भी एक तरह क्रॉप होती है जिसमें हम वेजिटेबल्स, ऑर्नामेंटल प्लांट्स और फ्रूट्स ग्रो करते हैं, तो हॉर्टिकल्चर में जो फ्रूट्स आते हैं, फल उल का जो उत्पादन होता है उसे हॉर्टिकल्चर में डालते हैं, वेजिटेबल जो होता है वो भी हॉर्टिकल्चर में आता है। ऑर्नामेंटल प्लांट्स क्या होते हैं, ऑर्नामेंटल प्लांट्स एक्चुअली क्या होते हैं, जो सजावटी के लिए हम यूज़ करते हैं, ऑर्नामेंट मतलब सजावटी के लिए, तो सजावट के लिए जो यूज़ करते हैं हम लोग, फ्लावरिंग करते हैं ना, तो एक्चुअली वो फ्लावरिंग ही ऑर्नामेंटल प्लांट्स है, राइट। तो अब आ जाते हैं हम अपने क्रॉप सीजन पे, ये सबसे अच्छा होगा, देखिए मैं यहाँ से कलर ले लेता हूँ, रेड कलर थोड़ा सा इसे बड़ा कर लेता हूँ, ठीक है, सही है। तो क्रॉप सीज़न क्या होता है, तो बेसिकली इंडिया में जो क्रॉप सीज़न है वो दो तरीके के मेनली क्रॉप सीज़न है, ठीक है, काफ़ी मोटा हो गया, थोड़ा से देखना, ठीक। इन इंडिया देयर आर टू मेन क्रॉप सीजन्स फॉर कल्टीवेटिंग क्रॉप्स, क्रॉप्स को कल्टीवेट करने के लिए मेनली दो तरह के सीजन होते हैं, दीज आर नोन एज रबी सीज़न एंड खरीफ सीज़न, ठीक है। एक और भी होता है जायद सीज़न, ठीक है, जो रबी सीज़न और खरीफ सीज़न के बीच में होता है, तो देखते हैं, ठीक है।
क्रॉप सीजन मेनली जो चीफली इंडिया में दो तरह के क्रॉप सीजन होते हैं, चीफली मेनली रवि क्रॉप एंड खरीफ क्रॉप, और जायद क्रॉप भी होता है वो, क्योंकि जायद क्रॉप में जो क्रॉप्स होती हैं बहुत सीजनल क्रॉप्स होती हैं, बहुत जल्दी मैच्योर हो जाती हैं, उनको बहुत ज़्यादा पानी उनी की ज़रूरत नहीं होती है, तो जायद जो क्रॉप होती है वो दे नीड नॉट अ लॉट ऑफ वाटर, राइट, दे नीड लेस वाटर एंड हॉट हॉट एंड वार्म एनवायरमेंट, हॉट एंड वार्म क्लाइमेट, राइट। तो रबी क्रॉप्स कहते हैं, रबी एंड खरीफ बोथ आर अरेबिक वर्ड्स, तो रबी और अरेबिक जो है वो हिंदी वर्ड नहीं है, ये अरेबिक वर्ड है, अरब से है। रबी मीन्स क्या होता है और खरीफ मीन्स क्या होता है, खरीफ मीन्स होता है ऑटम, ऑटम सीजन को बोलते हैं खरीफ, और रबी मीन्स होता है, अरेबिक वर्ड है रबी, इसका मीनिंग होता है स्प्रिंग, स्प्रिंग सीजन आप जानते होंगे, तो ये स्प्रिंग सीजन होता है। तो बस जैसा सीज़न है उसी हिसाब से कि जिस सीज़न में ये इसकी हार्वेस्टिंग की जाती है या जिस सीज़न में इसको सो किया जाता है उसके हिसाब से इसका अरेबिक वर्ड में इसका नॉमन क्लेचर कर दिया गया, रबी क्रॉप एंड खरीफ क्रॉप। तो रबी क्रॉप्स क्या होती हैं, दीज क्रॉप्स आर सोन इन द बिगनिंग ऑफ विंटर। तो एक्चुअली रबी क्रॉप आपको रिमाइंड करना हो ताकि आप भूलें ना, तो रबी क्रॉप आर एक्चुअली विंटर क्रॉप, और ऐसा रबी क्रॉप को विंटर क्रॉप से रिलेट करो कि इनकी जो हम सो करते हैं, सोन में होता बोना, ठीक है, तो रबी क्रॉप्स जो बोई जाती हैं इन द बिगनिंग ऑफ विंटर, विंटर के समय बोई जाती हैं, दैट इज़ अक्टूबर एंड नवंबर, अक्टूबर नवंबर के महीने में इन्हें बोया जाता है, फिर धीरे धीरे ये क्या होती हैं, तो इन तरह की ये जो रबी क्रॉप्स होती हैं विंटर सीजन वाली क्रॉप्स होती हैं, इनको इनको पानी कम चाहिए होता है, रेनफॉल बहुत ज़्यादा नहीं चाहिए होता है, पानी कम चाहिए होता है, और जो इनको क्लाइमेट थोड़ा कोल्ड क्लाइमेट चाहिए होता है इनके क्रॉप्स को मैच्योर होने में, ठीक है, इनके क्रॉप्स मैच्योर होने चाहिए, मैच्योर होने के लिए इनको इनका जो क्लाइमेट होता है कोल्ड क्लाइमेट, दे नीड कोल्ड क्लाइमेट एंड लेस वाटर टू ग्रो, राइट, ऐसा आप कह सकते हो। तो अक्टूबर एंड नवंबर में इनको बोया जाता है एंड हार्वेस्टेड बाई मार्च एंड अप्रैल, तो अभी मार्च और अप्रैल चल रहा है, तो अभी रबी क्रॉप्स को काटने का वक्त आ गया, यानी इसकी हार्वेस्टिंग होगी। तो रबी क्रॉप्स एक्चुअली दे द क्रॉप्स डू नॉट डिपेंड ऑन द मानसून रेंज, तो ये जो रबी क्रॉप्स होती हैं मानसून रेंज पर डिपेंड नहीं होती, क्योंकि हमें पता है कि ये दीज क्रॉप्स नीड लेस वाटर, बहुत ज़्यादा पानी की जरूरत नहीं होती है, तो ये मानसून क्रॉप्स नहीं होती, बल्कि खरीफ क्रॉप्स को हम खरीफ क्रॉप्स को एक और नाम से जानते हैं, खरीफ क्रॉप्स इज ऑल्सो नोन एज मानसून क्रॉप्स, अगर जब अभी खरीफ क्रॉप बताऊँगा तो इसे हम मानसून क्रॉप भी कहते हैं खरीफ क्रॉप्स को, खरीफ क्रॉप्स को जो बोने का टाइम होता है वो होता है हमारा जब मानसून सीजन स्टार्ट होता है, ठीक है, तो अभी हम रबी क्रॉप्स पे आते हैं। तो रबी क्रॉप्स मैंने क्या बताया, दीज क्रॉप्स आर सोन इन द बिगनिंग ऑफ विंटर बिटवीन अक्टूबर नवंबर, अक्टूबर नवंबर ठंडी का महीना होता है, उस समय हम यहाँ पे रबी क्रॉप्स की बुवाई करते हैं, बोते हैं उसे, और हार्वेस्टेड बाई मार्च एंड अप्रैल, और मार्च अप्रैल में यहाँ पे इसे हम काट लेते हैं क्योंकि मैच्योर हो जाती है क्रॉप, तो इस समय जो हार्वेस्टिंग हो रही है वो रबी क्रॉप्स की हो रही है, जैसे वीट है, गेहूँ है, बार्ले है, ग्राम है, पोटैटो है, मस्टर्ड है, पल्सेस है, ठीक है, मस्टर्ड है, ठीक है, ऑयल सीड्स, यानी जितने ऑयल सीड्स होते हैं, वीट होते हैं, बार्ले, ग्राम, ये सब जो होते हैं ये सब रबी क्रॉप्स है। तो रबी क्रॉप्स में आप देख सकते हैं वीट, ग्राम, पोटैटो, पल्सेस, ये सब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रबी क्रॉप्स होते हैं। इस तरह से जो खरीफ क्रॉप्स में मैं बताऊँगा आपको, सबसे इंपॉर्टेंट होती है क्या, राइस, अब पता है राइस को, राइस से बोलते हैं पैडी, धान, तो ये खरीफ सीजन में बोई जाती है, तो उस समय बारिश होती है तो काफ़ी ज़्यादा पानी में ज़रूरत होती है राइस को ग्रो करने के लिए, है ना, तो उसमें खरीफ सीजन में आता है राइस। तो यहाँ पे देखिए क्या है, वीट है, बार्ले है, ग्राम है, पोटैटो है, नेक्स्ट क्या है आपका, देखिए दीज, नेक्स्ट है आपका खरीफ क्रॉप्स, तो दीज क्रॉप्स आर सोन एट द बिगनिंग ऑफ द मानसून, तो ये मानसून सीजन स्टार्ट होने से पहले, मानसून आने से पहले क्या होता है, इन क्रॉप्स को हम सो करते हैं, सो करते हैं मतलब बोते हैं, तो इनकी बुवाई जो होती है वो होती है मानसून सीजन में, दैट इज़ जून एंड जुलाई, तो जून और जुलाई में, अभी आने वाले टाइम में जून और जुलाई में स्टार्ट हो जाएगा हमारा मानसून सीजन, तो धीरे धीरे बारिश हर जगह होना स्टार्ट हो जाएगी, तो जून और जुलाई में आ जाएगा जब ये रबी क्रॉप्स मार्च अप्रैल में इसको काट के हटा देंगे, फिर प्रिपरेशन ऑफ सॉयल, फिर सॉयल फिर से हम प्रिपेयर करेंगे, उसमें मैन्यूर डालेंगे, फिर मिट्टी तैयार करेंगे, फिर तब तक क्या है जून जुलाई के साइकिल में हम मानसून क्रॉप्स के लिए, मानसून क्रॉप्स भी कहते हैं खरीफ क्रॉप्स को, तो उसके लिए हम तैयार करेंगे मिट्टी, ठीक है, तो जून जुलाई में इसे बोया जाता है मानसून सीजन में, और ये मैच्योर कब हो जाती है, सितंबर अक्टूबर में,
तो ठंडी में जब रबी क्रॉप को बोने का टाइम आता है उस उतने टाइम पे ये खरीफ क्रॉप्स कह जाती हैं तैयार हो जाती हैं, तो हार्वेस्टेड बाई सितंबर एंड और अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर से हम हार्वेस्ट कर लेते हैं, कटाई कर लेते हैं। दीज क्रॉप्स डिपेंड ऑन द मानसून रेन्स फॉर ग्रोथ, तो ये जो क्रॉप्स होती हैं वो मानसून रेन पर डिपेंड करती है, जिस समय अगर अच्छी बारिश नहीं होती उस समय खरीफ क्रॉप अच्छे से नहीं हो पाती है। तो जो राइस वाइस होती है, राइस है, मेज है, ये सब जो क्रॉप्स हैं, जूट है, कॉटन है, ये सब मानसून क्रॉप्स हैं। तो जब बरसात अच्छे से नहीं होती है तो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट पड़ता है ना, तो हम कितना ज़्यादा क्या है ग्राउंड वाटर से हम इरिगेशन करेंगे। तो खरीफ क्रॉप्स से मानसून सीजन पर बहुत ज़्यादा डिपेंड करती हैं, ठीक है। तो ये हो गया रबी क्रॉप्स एंड खरीफ क्रॉप्स। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने एक चार्ट बना कर रखा हुआ है, तो चार्ट से आपका समझ में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर इस ये रबी क्रॉप का कॉलम है, ये खरीफ का है और ये जायद का है। तो खरीफ में देखिए मैंने मानसून का एक छोटा सा इस तरह से लोगो बना दिया है। तो ये जो खरीफ क्रॉप्स हैं इन्हें मानसून क्रॉप्स भी कहते हैं, क्योंकि बिकॉज दे रिक्वायर मानसून रेन्स फॉर ग्रोथ। तो खरीफ क्रॉप का पूरा साइकिल कहाँ से कहाँ होता है, जून से लेकर अक्टूबर तक, क्योंकि जून जुलाई में इसकी ये बोए जाते हैं, अक्टूबर सितंबर अक्टूबर में काटे जाते हैं। तो पूरा जून से लेकर अक्टूबर तक का ये पूरा साइकिल होता है खरीफ खरीफ क्रॉप्स का, जिसमें मेज़, मिलेट, कॉटन, जूट, शुगर केन कैश क्रॉप होती है, कॉटन कैश क्रॉप होती है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्रॉप्स होती हैं। आप यहाँ मिलेट, मेज़, यहाँ राइस भी आप लिख लीजिए, ठीक है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पश्चिम बंगाल सबसे ज़्यादा इसको उगाता है राइस अपने स्टेट में। तो इंडियन स्टेट्स भी देखे जाए, इंडिया में सबसे ज़्यादा राइस का प्रोडक्शन करता है पश्चिम बंगाल, और वीट का कौन करता है, यूपी, हमारा यूपी करता है। तो रबी क्रॉप्स की देखा जाए तो रबी क्रॉप्स कहाँ से कहाँ तक, नवंबर से लेकर मार्च तक। तो जो रबी क्रॉप्स होती हैं सितंबर से नवंबर, ये ठंडी विंटर क्रॉप्स होती है, मैंने बता रखा है आपको। तो सितंबर से नवंबर के टाइम पर इसे बोया जाता है, और मार्च से अप्रैल के बीच इसे इसे हैं इसकी हार्वेस्टिंग होती है। तो इसमें रबी क्रॉप्स यानी विंटर क्रॉप्स होती हैं वीट, मस्टर्ड, टोबैको, ग्राम, पल्सेस भी लिख सकते हैं, ठीक है, पल्सेस, दाल, ये सब रबी क्रॉप्स होती हैं। इसके बाद आता है हमारा क्या, जायद क्रॉप्स। तो रबी और खरीफ सीजन के बीच की जो साइकिल बसती है, बीच के जो दो एक दो महीने बसते हैं, तो उनके बीच का जो सीज़न होता है उसे बोलते हैं जायद सीजन या जायद क्रॉप्स उसमें होती हैं। यहाँ पे जो लिखा है उसको आप छोड़ दो, इसको हटा देते हैं। जायद खरीफ, जायद रबी भी बाटा उसे क्लासीफाई किए गए, इसको मत करिए। जायद का आप सिंपली क्या हो जाएगा, आप लिख लीजिए जनवरी फरवरी हो गया, मार्च अप्रैल मई जून, है ना। तो यहाँ तो ये मार्च से लेकर आप समझ लीजिए जनवरी फरवरी हो गया, मार्च अप्रैल मई, मार्च से मई तक आप कह लीजिए, या मार्च से मई, हाँ ठीक है, या मार्च से जून कह देते हैं, सही रहता है, मार्च से जून, ठीक है। तो एक्चुअली मार्च से जून ही होता है, सही है, इट इज़ करेक्ट, राइट। तो जायद जो क्रॉप्स होती हैं वो मार्च से जून के बीच साइकिल होता है, ठीक है। तो रबी और खरीफ सीजन के बीच देखिए, ये देखिए यहाँ जून है और यहाँ पे क्या है, मार्च। तो मार्च से जून के बीच का जो साइकिल होता है वो जायद क्रॉप्स के लिए होता है। तो जायद क्रॉप्स को बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं होती है इस तरह के क्रॉप्स को, और ये जो क्रॉप्स होते हैं बहुत जल्दी मैच्योर हो जाती हैं, 1-2 महीने में ही मैच्योर हो जाती है। तो इस तरह के क्रॉप्स का टाइम पीरियड ऑफ मैच्योरेशन बहुत ज़्यादा शॉर्ट होता है, जैसे वाटरमेलन है। तो ये सब क्या है, हॉट और ड्राई क्लाइमेट की रिक्वायरमेंट होती है उनके ग्रोथ के लिए। मस्क मिलन, ककम्बर, बिटर गार्ड है, BITR, बिटर गार्ड में इसका होता है करेला। तो जो करेला है, खीरा है, तरबूज है, ये जो इस समय भी आना स्टार्ट हो जाएगा, मार्च से बोना स्टार्ट हो गया है, तो अब 1-2 महीने में आपको मिलने लगेगा तरबूज, मस्क मिलन, ये सब। तो ये सब चीज़ें क्या हैं, ये सब कहलाती हैं जायद क्रॉप्स। ये सब जायद क्रॉप्स, ठीक है। तो मार्च से जून के बीच हो जाता है, मार्च में बो दिया जाता है इसको, और जून तक में ये काट कूट के ख़त्म हो जाती है, बहुत जल्दी मैच्योर हो जाती है 1-2 महीने के अंदर, ठीक है। इसके बाद हम यहाँ पर देखिए, यहाँ से नेक्स्ट टॉपिक है एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट्स। तो एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट्स को आप सिंपली अभी कह सकते, इम्प्लीमेंट्स मीन्स होता है क्या, टूल, मतलब हम कृषि यंत्र मीन्स कहते हैं, यानी एग्रीकल्चर करने के लिए हमें कौन कौन से टूल्स की ज़रूरत होती है। तो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस में अब मैं आपको बताऊंगा कि एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस में क्या होता है। जब पहले प्रिपरेशन ऑफ सॉयल करते हैं, आप सॉयल प्रिपेयर करते हैं, सॉयल प्रिपेयर में
प्लो करते हैं, टेलेस करते हैं, लेवलिंग करते हैं, इसके बाद आप उसमें ऐड करते हैं मैन्योर और फर्टिलाइज़र ऐड करते हैं, फिर इसमें आप सोइंग करते हैं, या पहले आप प्रिपरेशन ऑफ सॉइल करते हैं, फिर सोइंग करते हैं, फिर मैन्योर और फर्टिलाइज़र ऐड करते हैं, फिर इरिगेशन करते हैं, इरिगेशन के बाद उसके साथ जो वीड्स आ जाते हैं, वीड्स अनवांटेड प्लांट्स उसके साथ ग्रो कर जाते हैं क्रॉप के साथ, उसका रिमूवल करते हैं, इसके बाद जब क्रॉप मैच्योर हो जाती है तो उसकी हार्वेस्टिंग करते हैं, फिर फाइनली आप हार्वेस्टिंग करने के बाद उससे जो ग्रेन्स निकलते हैं, जो अनाज निकलते हैं, उसको स्टोर कर लेते हैं, तो फाइनली इसको भी स्टोरेज हो जाता है। तो अभी ये आगे हम पढ़ेंगे, तो फिलहाल अभी हम एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट्स की बात करेंगे, यानी जो जो हम एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस के बारे में मैंने आपको बताया है, सोइंग, एडिंग मैन्योरिंग एंड फर्टिलाइज़र, प्लोइंग, प्रिपरेशन ऑफ सॉइल, ये सब जो स्टेप्स मैंने बताए हैं, उस डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स में हम कौन कौन से एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट्स यूज़ करेंगे उसके बारे में आप एक लिस्ट बना रखते हैं। तो क्या होता है एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट्स? द टूल्स विच आर यूज इन कल्टिवेशन ऑफ प्लांट्स, कल्टिवेशन मतलब उगाना, तो प्लांट्स को उगाने के लिए जो जो टूल्स यूज किए जाते हैं आर नोन एज एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट्स। ठीक है, द टूल्स विच आर यूज इन कल्टिवेशन ऑफ प्लांट्स आर नोन एज एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट्स। तो सिंपली आप ऐसे डेफिनेशन तैयार कर लीजिए। यहाँ पे मैं लिस्ट आपको दिखा देता हूँ, तो यहाँ पे देखिए लिस्ट है, नेम ऑफ इम्प्लीमेंट खुरपा, बिल्कुल सिंपल सा है, देसी भाषा में खुरपा बोलते हैं इसे। तो खुरपा का यूज़ क्या करते हैं हम? फॉर वीडिंग, जो वीड्स होते हैं क्रॉप के साथ क्या होता है, जब हम क्रॉप सो कर देते हैं, सॉरी जब हम सीड्स को, सीड्स की सोइंग करते हैं, सीड्स फिर फील्ड को इरिगेट करते हैं, सिंचाई करने के बाद जब क्रॉप्स उगना स्टार्ट होती हैं, तो साथ साथ उसके साथ साथ अनवांटेड प्लांट्स भी उग जाते हैं, जिन्हें हम नहीं उगाना चाहते हैं वो भी उग जाते हैं, और वो उगने के कारण उग कर क्या करते हैं, जो हमने फर्टिलाइज़र या मैन्योर ऐड किया होता है वो न्यूट्रिशन शेयर करना स्टार्ट कर देते हैं, तो वो भी उसके साथ उगना स्टार्ट हो जाता है, तो हमें उसे रिमूव करना होता है। तो हम खुरपे की मदद से मैनुअली अगर हमें वीड्स को हटाना होता है तो हम खुरपे से हटा लेते हैं निकाल निकाल के, लेकिन बहुत ज़्यादा ये टाइम कंज्यूमिंग और बहुत ही ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है एक्चुअली, ये वीड्स को खुरपे से निकालना बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है और लेबर कॉस्ट भी ज़्यादा आ जाती है, टाइम भी कंज्यूमिंग है। ठीक है, तो लेकिन इसके बजाय हम क्या करते हैं, वीडिसाइड्स यूज़ करते हैं। वीडिसाइड्स मतलब वीड्स को मारने वाले, जैसे पेस्टिसाइड्स, इंसेक्टिसाइड्स होता है, उस तरह से वीडिसाइड्स आता है, उसको आप फील्ड पे उसका इसको स्प्रे कर देंगे तो जितने वीड्स होते हैं वो मर जाते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हमारी जो क्रॉप्स होती हैं, सारा न्यूट्रिशन क्रॉप्स को मिलता है, क्रॉप्स अच्छे से तैयार होती हैं। ठीक है, तो इसके नेक्स्ट है हमारा क्या है, स्पेड। स्पेड फावड़ा होता है, फावड़ा आपने देखा होगा, अभी मैं दिखा देता हूँ। फॉर डिगिंग, इसे मिट्टी खोदने के लिए। वुडन प्लो, प्लो मीन्स होता है हल, तो हल चला के हम प्लोइंग करते हैं, जोतते हैं फील्ड को, तो वुडन प्लो। फॉर टिलेज, टिलेज मीन्स होता है जोतना, फॉर टिलेज मीन्स जितना, तो वुडन प्लो, आयरन प्लो, पहले के समय वुडन प्लो यूज़ किया जाता था, अब आयरन प्लो यूज़ किया जाता है। इसके बाद है सॉयल प्लैंक, प्लैंक होता है एक छोटा सा, अभी दिखाता हूँ प्लैंक कैसे होता है। तो सॉयल प्लैंक का यूज़ कहाँ करते हैं, फॉर ब्रेकिंग क्रम्स, तो जब टिलेज के बाद यानी प्लोइंग के बाद, खेत जोतने के बाद जो मिट्टी के बड़े बड़े ढोके टाइप से हो जाते हैं, उसको, उन क्रम्स को ब्रेक करने के लिए सॉयल प्लैंक का यूज़ करते हैं। इसके बाद आता है लेवलर, जब मिट्टी, जब पूरी फील्ड को जोत लेते हैं, उसमें जो बड़े बड़े सॉयल लम्ब्स होते हैं या सॉयल क्रम्स होते हैं, उसको ब्रेक डाउन करने के बाद, अगर हम ब्रेक डाउन नहीं करेंगे तो क्या होता है, जब हम इरीगेशन करेंगे तो कहीं पे ले, कहीं पे क्या है, पानी जम सकता है, पानी एक जगह जाके वाटर लॉजिंग हो जाएगी, तो दिक्कत हो जाती है। नेक्स्ट क्या हमारा लेवलर है, लेवलर में क्या करते हैं, फॉर लेवलिंग एंड प्रेसिंग द सॉयल, तो सॉयल का हम लेबल करते हैं, उसे सॉइल को प्रेस करते हैं, तो लेवलिंग करनी बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि अगर कहीं अनइवन सा सरफेस रहा फील्ड पर तो वहीं वाटर लॉजिंग की कंडीशन आ जाती है, यानी जब इरिगेट करेंगे तो पानी कहीं ज़्यादा इकट्ठा हो जाएगा, कहीं कम पानी नहीं पहुँचेगा, तो इवनली स्प्रेड नहीं हो पाएगा पानी, तो फील्ड को हमें लेवलिंग करनी होती है लेवलर से। इसके बाद आता है सीड ड्रिल, एक सीड ड्रिल है, सीड ड्रिल यूज होता है फॉर सोइंग, तो हम मैनुअली भी सीड को डिस्पर्स कर सकते हैं, लेकिन सीड ड्रिल भी आता है, तो सीड ड्रिल में आप सीड्स डाल देते हैं, वो मशीन ड्रिल करके सीड्स को एक परफेक्ट डीप डेप्थ पे ले जाके उसे सीड्स को मिट्टी में रख देती है। फिर आता है हैरो, हैरो का यूज़ करते हैं, एक तरह की मशीन होती है जो वीड्स को हटाने का काम करती है। फिर आता है सिकल, सिकल जब आपकी क्रॉप तैयार हो जाती है, तो क्रॉप तैयार होने के बाद सिकल को हिंदी में बोलते हैं हसिया, कुछ इस तरीके से होती है, इस तरह से। ठीक है,
इस तरीके से जैसे आपने साउथ वाली फिल्मों में देखा होगा, सब इस तरह से एक हथियार सा होता है उनके पास, ही लेके दौड़ते हैं गला काटने के लिए, ठीक है। तो इस तरह से सिकल होता है हसिया, वो एक्चुअली फॉर हार्वेस्टिंग होता है, वही उस फसल को काटने के लिए, जब फसल मैच्योर हो जाती है क्रॉप तो उसको काटते हैं। कंबाइंस क्या होता है, कंबाइन एक तरह की मशीन होती है जो हार्वेस्टिंग और थ्रेसिंग, ING है ये, थ्रेसिंग दोनों के लिए काम में आती है। एक्चुअली सिकल क्या है, एक मैनुअल तरीका है कि आप जाइए और खेत में एक ऐसे पेड़ को काटते जाइए, क्रॉप्स को काटिए। और कंबाइन मशीन क्या करता है, हार्वेस्टिंग भी कर देता है, नहीं फसल को काट भी देता है और थ्रेसिंग भी कर देता है, मतलब फसल से दाने को अलग भी कर देता है, यानी एट द सेम टाइम वो क्रॉप को कट भी करता है और थ्रेसिंग के प्रोसेस से क्या करता है, उसमें से जो चैफ और जो हस्क है, जो भूसे हैं, भूसा अलग कर देता है और दाने अलग कर लेता है। इसके बाद लास्ट में क्या है, स्प्रेयर फॉर स्प्रेइंग इंसेक्टिसाइड्स। तो इंसेक्टिसाइड्स अगर कभी क्रॉप क्रॉप में इंसेक्ट्स लग जाते हैं तो इंसेक्ट्स को मारने के लिए इंसेक्टिसाइड्स का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो यहाँ मैंने कुछ पिक्चर आपके लिए रखी हुई हैं ताकि आप ये कौन कौन से एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट है वो देख सकें। तो ये देखिए, ये जो है, ये जिसकी जो पिक्चर आप देख रहे हैं, एक्चुअली क्या है, कंबाइन है। कंबाइन इस मशीन का नाम होता है। कंबाइन मतलब हार्वेस्टिंग प्लस थ्रेसिंग, हार्वेस्टिंग और थ्रेसिंग एक साथ होती है, इसलिए इसका नाम पड़ गया कंबाइन। फिर यहाँ पे आप देखेंगे नेक्स्ट जो है, ये है सिकल। अभी आपको दिखाया मैंने सिकल का यूज़ क्या बताया था, सिकल का यूज़ बताया था फॉर हार्वेस्टिंग के लिए यूज़ करते हैं, यानी क्रॉप्स को कट करने के लिए। इसके बाद और नीचे आते हैं हम, इसके बाद ये आप देख रहे हो, ये है सीड ड्रिल। बहुत से बच्चे नहीं जानते हैं इसलिए मैं यहाँ फोटोज़ लगा दी हैं। सीड ड्रिल मतलब ये, यहाँ से ये सीड्स इसमें रखे होते हैं इस वाले पार्ट में, और ये ड्रिलर होता है, ये ड्रिल करता है यहाँ पे फील्ड में और इसमें डायरेक्टली सीड्स अंदर जाते हैं, एक परफेक्ट डेप्थ पे, ठीक है। इसके बाद अगला एग्रीकल्चरल टूल है या एग्रीकल्चर इम्प्लीमेंट है, स्पेड में इसका होता है, मतलब फावड़ा टाइप में होता है, ये स्पेड है, इससे हम फॉर डिगिंग, खोदने के लिए, मिट्टी गड्ढा खोदने के लिए इसको यूज़ करते हैं। इसके बाद ये है, मैंने लिखा था सॉयल प्लैंक। ये सॉयल प्लैंक है, यानी जब प्लोइंग के बाद जो मिट्टी के बड़े बड़े ढेले से होते हैं, मिट्टी के बड़े बड़े टुकड़े होते हैं, इस सॉयल प्लैंक से उसे हम उनके क्रम्स को ब्रेक डाउन करते हैं, फॉर ब्रेकिंग डाउन द क्रम्स ऑफ सॉयल, ठीक है। नेक्स्ट हमने दिखाया था आपको, ये देखिए, ये स्प्रेयर है। ये क्या है, स्प्रेयर से हम इंसेक्टिसाइड, है ना, स्प्रेयर से इंसेक्टिसाइड, पेस्टिसाइड्स, इसका हम छिड़काव करते हैं, स्प्रेयर है। तो अभी आप लॉकडाउन में देखे होंगे, लॉकडाउन क्या, जब से COVID-19 आया है, कोरोना वायरस में आप देख रहे होंगे, तो रोड्स पे इस तरह के स्प्रेयर्स चल रहे हैं, जो रोड्स को सैनिटाइज करने के लिए, इस तरह से रोड्स पे सैनिटाइज करने के लिए जो लिक्विड होता है उसमें ऐसे डालते हैं, और यहाँ से इस तरह से स्प्रे होता है। ये देखिए, दो बड़ी से आर्म्स हैं, इस आर्म से स्प्रे होता है। और भी स्प्रेयर के लिए बॉटल भी आती है, उस बॉटल को आप एक इस तरीके से बॉटल होती है, इसे आप अपने शोल्डर पर क्या कर सकते हैं, शोल्डर पे अपने टांग लीजिए, होल्ड कर लीजिए शोल्डर पे, इसके बाद स्प्रेयर टाइप में होता है, उससे आप स्प्रे इस तरह से निकलता है। तो मैनुअली कोई इंसान भी जा कर सकता है, लेकिन इसमें काफ़ी ज़्यादा टाइम वेस्ट होता है और ये नुकसान भी करता है। तो ये स्प्रेयर इतनी बड़ी सी मशीन होती है जो पूरे फील्ड में इंसेक्टिसाइड स्प्रे कर देती है, तो ये काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होती है। तो अभी आप लोग देख ही रहे होंगे कोरोना वायरस के चलते, राइट। चलिए ठीक है, फिर ये है हमारा, देखिए यहाँ पे है, ये हमारा प्लो है। प्लो मीन्स हल है, हल। अब प्लो वुडन भी हो सकता है और आयरन भी हो सकता है। तो ये प्लो है, प्लो के कुछ पार्ट्स दिखा रखे हैं, हैंडल है ये, ठीक है, ये हैंडल है, इसको है, इससे हम पकड़ के इसका डायरेक्शन चेंज कर लेते हैं। दूसरा वाला पार्ट ये देखिए, ये बीम है, इसे हम रखते हैं, जो पहले के तरीके में जब बुल्स से यानी बैलों से जब जुताई कराई जाती थी तो इस बीम पे ले जाके इसको रखते थे, दो बैलों के बीच में एक रॉड डली होती थी, वहाँ पे जाके इसे फंसाया जाता था। ये थर्ड है हमारा बॉडी है ये, और ये फोर्थ को शू बोलते हैं, और ये शेयर। तो इतने पार्ट को बोलते हैं प्लो शेयर, ही मेन पार्ट होता है शेयर, तो प्लो शेयर, ठीक है।
ठीक है, इससे फिर इसे यहाँ से हम जब दबाते हैं बॉडी के पास से, तो ये गड्ढा जो टूटा चलता है, गड्ढा यानी मिट्टी को टिलिंग करता जाता है, तो उसे उखाड़ पड़ जाता है जमीन से। इसके बाद ये है, नेक्स्ट है आपका ये लेवलर है, ये है लेवलर, इसे हम खेत में जो मिट्टी होती है उसको बराबर करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हैंडल है, बैम्बू पोल है, रोप है, वुडन प्लैंक है, इस तरीके से लिखा हुआ, इसे बोलते हैं लेवलर। और मैं आपको दिखा देता हूँ नीचे और भी, ये हैरो है, हैरो ऊपर मैंने लिखा हुआ था हैरो। हैरो ये क्या करता है, ये वीडी साइड एक तरह की मशीन होती है जो वीड्स को, सॉरी वीडी साइड नहीं, वीड्स को रिमूव करने का काम करती है, वीड्स जो होते हैं उसको रिमूव करती है। नेक्स्ट मैंने रखा हुआ है ये, इसे बोलते हैं खुरपा। खुरपा का भी यूज़ क्या करते हैं, फॉर द रिमूवल ऑफ वीड्स, वीड्स को रिमूव करने के लिए, वीड्स को रिमूव करने, फॉर द रिमूवल ऑफ, फॉर रिमूवल ऑफ वीड्स, वीड्स को रिमूव करने के लिए खुरपा इस तरीके से होता है। तो ये आज के वीडियो में इतना ही करते हैं, और आगे के वीडियो में हम पढ़ेंगे प्रैक्टिसेस ऑफ एग्रीकल्चर, तो एग्रीकल्चर प्रैक्टिसेस पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो आई होप आपको काफ़ी समझ में आया होगा इस वीडियो से। अगर वीडियो आपको नॉलेजफुल लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, और पावर ऑफ लर्निंग को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस तरह से वैल्यूबल और नॉलेज की वीडियो आपको मिलती रहेंगी। और कमेंट करके ज़रूर मुझे बताइए कि आपको वीडियो कैसे लगी है, आपके कमेंट्स मुझे पता लगेगा कि मैं अच्छी वीडियो बना पा रहा हूँ। सो थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो, वी विल मीट इन द नेक्स्ट वीडियो, राइट? ओके, थैंक यू वेरी मच।